constant determinacy is completed. Okay. Yes, sir. And units and dimension we have so far completed, right? Yes, sir. Okay. एच की वैल्यू क्या ली थी? टू इज इक्वल टू 0.3010 एंड पॉइंट सॉरी फिर 0.693 केटी अपॉन पता चला इज इक्वल टू एक्स जो भी आंसर यस राइट होने वाले हैं।
Okay, shall we go ahead now? As usual, you just open that vlab.amrita.edu and try to search the ultrasonic interferometer. In the physical sciences, go to the physical sciences and then try to find out the ultrasonic interferometer. Ultrasonic interferometer in harmonic waves. The title is given as harmonic waves and oscillations. Till then, I am just sending the lab manual, the Word file. हार्मोनिक मोशन के बाद अल्ट्रासोनिक इंटरफेरोमीटर Okay, meanwhile you just check your inbox and download that Word file for the ultrasonic interferometer. Go to your inbox and download that Word file. Thank you.
Yeah, this is the practical that we are going to perform today. Should I send this link to you in the chat box? Okay, I'll just send the link to the chat box. Please click on that link so that you will be reaching directly over here. Okay, clear? So you are having two things right now. One is my Word file. And the other one is you are on this link, right? Okay, shall we go ahead now? So let me brief about ultrasonic waves. Acha, you tell me what you knew by about ultrasonic waves, and then we'll discuss about the interferometer. Anything that you know about ultrasonic or ultrasound? The ultrasonic waves are waves which have a frequency higher than 20,000 hertz. Okay. What is the frequency range? It's greater than 20,000 hertz. Okay, fine. So more than 20,000 hertz is the ultrasound, right? Up to some gigahertz. Okay, up to some gigahertz, right? And we are not able to listen that. Barabar ne? Wo sound log sun nahi sakta. Okay, we can listen up to 20,000 hertz. That's all. And that is also very high limit. Huh? Not every ear can listen that. Okay, so we are going to at first discuss about the production of ultrasonic waves, okay, artificially, and then we'll discuss about how to proceed further. Okay, ready? Because as you belong from instrumentation and control, it's my genuine responsibility that we should talk about thoroughly this thing, right? Because as you must be knowing now up till now that your branch is a fusion of electrical engineering, mechanical engineering, electronics engineering, computer engineering, and physics. Clear? Okay, fine. Sir? No? Sir? Yeah, someone is speaking. Yes, number 20. Sir, can you resend the mail? I didn't get the word file. Can you what? Resend the link. Okay. Just a minute. Okay, just check the chat box. Now got it? It's a word file you want. Why? You haven't got it? Just give me a moment. 29.
Are you sure that you are in this batch? Okay, change. Okay, now you will just check the inbox 20 number. Please confirm. Okay, fine. So just download that Word file. Even you can find these all PDFs on the LMS itself. Like it has been uploaded there also on the LMS. Clear? So now can we proceed further? See, as of now, our general perception about the sound waves are that we can listen from 20 hertz to 20 kilohertz. We can listen from 20 hertz to 20 kilohertz. Okay, that is audible sound, right? 1 hertz to 19 hertz, or specifically 18 hertz, that is what is infrasonic waves. That also we cannot listen. Okay, they belong from the seismic vibrations. Seismic vibration मतलब जब earthquake होता है ना तो उसमें S wave, NP wave निकलते हैं, especially S wave होते हैं, surface wave. That basically having that range 1 hertz से लेके 18 hertz तक का जो होता है उनको हम लोग बोलते हैं infrasonic waves, right? 20 hertz से लेके 20,000 hertz जो audible sound होता है उसमें noise भी आ जाता है, साउंड मतलब ऑडिबल साउंड पूरे का पूरा आ जाता है, इंक्लूडिंग म्यूजिक एंड ऑल, राइट? व्हाट एवर वी कैन लिसन, मतलब अपने ईयर ड्रम वहां पे वाइब्रेट होने चाहिए, दैट्स ऑल, राइट? एंड बियॉन्ड 20 किलोहर्ट्ज़ दैट इज इंफ्रासोनिक, सॉरी अल्ट्रासोनिक व्यूज, राइट? दिस इज वन थिंग. सेकेंड थिंग इज दैट हम कोई आवाज सुनते हैं ना, हम लोग आवाज कब सुनते हैं? जब जब ईयर ड्रम्स वाइब्रेट हो. ओके, जो फ्रीक्वेंसी हमारा ईयर ड्रम वाइब्रेट नहीं कर सकती है ना, वो फ्रीक्वेंसी हमारे लिए इनऑडिबल है, राइट? दिस इज सेकंड थिंग. थर्ड थिंग इज दैट वी आर ऑल्सो नोइंग फ्रॉम अवर जनरल एक्सपीरियंस दैट साउंड में, सॉरी एयर में साउंड का जो फ्रीक्वेंसी, साउंड का जो वेलोसिटी होता है वो कितना होता है? व्हाट इज योर परसेप्शन? व्हाट इज द साउंड वेलोसिटी इन द एयर? 340 meters per second. Yes, exactly. It is 330 to 340 meters per second. Depends on the temperature of the environment, right? So, agar temperature zyada hai, to wo kam hoga because thermal expansion zyada hota hai, right? That's why. Fine. But wo usi sound ka, usi frequency, usi wavelength ke sound ka velocity in the water, it extends up to 1500 meters per second. मतलब नियरली 1.5 किलोमीटर पर सेकंड के वेलोसिटी से मूव करता है, राइट? वेयर इज द सेम साउंड इज एबल टू प्रोपेगेट इन फ्रॉम द आयरन रॉड, ओके, विद नियरली 2.2 किलोमीटर पर सेकंड. साउंड सेम है बट मीडियम चेंज होने से उसका वेलोसिटी चेंज हो जाता है, बिकॉज फंडामेंटली वी शुड नॉट फॉरगेट दैट साउंड वेव्स आर मैकेनिकल वेव्स. ओके, वो एक एटम को, एक मॉलिक्यूल को वाइब्रेट करते हैं, वाइब्रेट करने के साथ दूसरा उसके तुरंत बाद वाला जो नियरेस्ट नेबर एटम जो होता है वो वाइब्रेट होता है. तो मतलब कि नियरेस्ट नेबर एटम कितना नजदीक होता है उसके ऊपर डिपेंड करता है, मतलब अल्टीमेटली टोटली डिपेंड्स ऑन द डेंसिटी ऑफ द मटेरियल कि वो कितनी अच्छी तरीके से वो साउंड एनर्जी को प्रोपेगेट करने देता है, राइट? दिस इज थर्ड एंड मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग. सो ओवर हियर
वी आर गोइंग टू टॉक अबाउट अल्ट्रासोनिक वेव्स, मतलब हम लोग उसको सुन नहीं सकते हैं, प्लस वी आर ऑल्सो गोइंग टू डिस्कस अबाउट देयर वेलोसिटी इन द लिक्विड, मतलब स्पेसिफिकली इन द वॉटर और ग्लिसरीन। ओके, मतलब एक पर्टिकुलर लिक्विड होता है तो लिक्विड में आप क्या बोलते हैं उसे, उसका वेलोसिटी कितना है, दैट वी आर गोइंग टू फाइंड आउट, राइट। बट एट फर्स्ट वी शुड बी नोइंग दैट कि अल्ट्रासोनिक वेव्स जनरेट कैसे होता है, राइट। द एग्जैक्ट फेनोमेना इज कैरेक्टराइज्ड बाय द रिवर्स पीजो इलेक्ट्रिक इफेक्ट। आई एम नॉट श्योर वेदर यू आर नोइंग द पीजो इलेक्ट्रिक क्रिस्टल और पीजो इलेक्ट्रिक मैकेनिज्म और नॉट। Anyone? Yes, sir. Yeah, piezo मतलब pressure, and pressure के variation से जो electricity आपको मिलती है, that is called piezoelectricity, right? That is मतलब if you take some sample in your hand and if you just press it, okay, frequently you just press it, and if you just connect the voltmeter in parallel to that sample, in parallel to that material, right? Your voltmeter will be ranging from either 0.3 volt, 0.4 volt to sometimes 12 volt also, right? So pressure variation से जो electricity मिलती है, that is called piezoelectricity, right? Sir, it also works the other way, right? If you apply a voltage, it makes a sound. That's how piezoelectric buzzers work. I am going to address the same also. कि रिवर्स पीजो इलेक्ट्रिक से हमको ये वाइब्रेशन मिलता है, मतलब इफ यू अप्लाई द एसी, ओके, एसी फ्रीक्वेंसी और यू कैन से रेडियो फ्रीक्वेंसी, आरएफ उसको बोला जाता है, रेडियो फ्रीक्वेंसी टू दैट द सेम मटेरियल, ओके, एंड द कनेक्शन शुड बी ऑपोजिट डायरेक्शन, मतलब के ऑपोजिट फेसिस के ऊपर आपको सर्किट कनेक्शन करना पड़ता है इन सच अ मैनर दैट द एंटायर क्रिस्टल, मतलब लेटाइसिस ऑफ द क्रिस्टल विल वाइब्रेट विद द सेम फ्रीक्वेंसी ऑफ योर एसी एंड इट विल गिव यू the ultrasound waves, right? So over here matlab naturally silica jo hota hai, silica that is SiO2, to SiO2 crystal jo hota hai usko simply hum log quartz bolte hai, and quartz crystals are generally found in the wrist watches also, okay? To wrist watch mein bhi uska same criteria hai, same function hai ki wo piezoelectricity se apne aap matlab ye इलेक्ट्रिसिटी जनरेट करता है, राइट। क्वार्ट्ज के अलावा बहुत सारे ऐसे मटेरियल होते हैं जो अच्छी एफिशिएंसी से हमको पीजो इलेक्ट्रिसिटी देते हैं, फॉर एग्जांपल रोसेला सॉल्ट, राइट, फॉर एग्जांपल पीजेडटी आल्सो, पीजेडटी माने लेड जिरकोनियम टिटानेट, लेड जिरकोनियम टिटानेट, पीजेडटी, ओके। फिर एक केएनएन भी आता है, पोटेशियम निबोनाइट्रेट, पोटेशियम निबोनाइट्रेट, अगर आप 10 ग्राम पोटेशियम निमोनाइट्रेट का सैंपल बनाओ, ओके, एंड इफ यू सिंपली प्रेस इट, नो, इट विल गिव यू 15 टू 20 वोल्ट वेरी इजीली, 15 टू 20 वोल्ट, ओके, 10 ग्राम से 15 से 20 वोल्ट तक हमको मिल सकता है जस्ट प्रेस करने से, ओके। सो दिस इज वन थिंग, एंड वी आर गोइंग टू डिस्कस अबाउट द रिवर्स पीजोइलेक्ट्रिक इफेक्ट, दैट इज इफ यू अप्लाई the AC, okay, on the opposite directions of the crystals, the crystal lattice vibrations will be there, and that frequency is totally depend upon your input frequency, okay? So in our physics lab also we are having the same setup just like this, that consumes the quartz crystal, right? वो यहाँ पे नीचे है, okay, and the same apparatus we are having also in our physics lab. And we used to measure the velocity of the ultrasonic waves from the water. Okay. Let me take you directly to the simulator. See, this is the power supply. And I think you must have seen this one, and you must have utilized that also in your 11. What is this? This one, this is the enlarged version of this one. Can anyone recognize what is this?
Micrometer screw gauge. या एग्जैक्टली इट इज माइक्रोमीटर स्क्रू गेज। ओके, इसके अलावा एक वर्नियर कैलिपर्स भी था जो आपने शायद किया होगा इफ यू वेंट टू योर स्कूल बिफोर कोविड, राइट? या सो ओवर हियर वी आर गोइंग टू वर्क विद दिस माइक्रोमीटर स्क्रू गेज। ओके, लेट मी ब्रीफ अबाउट दिस इंस्ट्रूमेंट। सी ए पावर सप्लाई है। पावर सप्लाई का सिंपल काम होता है वो मुझे पावर देगा, राइट? पावर इन टर्म्स ऑफ एसी फ्रीक्वेंसी है, पावर इन टर्म्स ऑफ एसी फ्रीक्वेंसी। तो ये जो ब्लैक वायर है ना, दिस ब्लैक वायर कैरीज रेडियो फ्रीक्वेंसी। अब रेडियो फ्रीक्वेंसी का सीधा इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग में इसका मतलब होता है कि जिस इलेक्ट्रिकल सिग्नल का फ्रीक्वेंसी मोर देन 1000 हर्ट्ज है ना, तो सीधा सीधा हम लोग बोलते थे उसको आर एफ, रेडियो फ्रीक्वेंसी मोर देन 1000 हर्ट्ज। मतलब आपके और मेरे घर पे जो इलेक्ट्रिसिटी आती है ना, उसका फ्रीक्वेंसी कितना होता है मालूम? आपके घर पे जो इलेक्ट्रिसिटी होती है उसका फ्रीक्वेंसी कितना होता है? वो एसी होता है ना बेसिकली। यस विश्वेश, या एग्जैक्टली इट्स 50 हर्ट्ज। इसका मतलब जानते हो व्हाट इज द फिजिकल सिग्निफिकेंस ऑफ 50 हर्ट्ज? Anyone? Let us make this session interactive. Otherwise, I feel that I am radio jockey, RJ. It means it complete 50 circles, 50 phases in 1 second. It oscillates 50 times per second. मतलब एक टर्मिनल से दूसरे टर्मिनल मेरा जो इलेक्ट्रॉन होता है वो 50 बार एक सेकंड में ऑसिलेट करता है। ओके, सो ओवर हियर वी आर टॉकिंग अबाउट 1000, मतलब मोर देन 1000 ना। तो एक सेकंड में हमारे इलेक्ट्रिकल सिग्नल्स मोर देन 1000 टाइम्स अपने आप को वाइब्रेट करते हैं, एंड दैट वाइब्रेशन इज कैरी फॉरवर्डेड टू द क्वार्ट्ज क्रिस्टल ओवर हियर। लेट मी शो द क्रॉस सेक्शन आल्सो। सो ये क्रॉस सेक्शन अंदर का है, हम लोग लिक्विड यहाँ पे भरते हैं, चाहे वो पानी हो, कैरोसिन हो, पेट्रोल हो, डीजल हो, मिल्क हो, ग्लिसरीन हो, कुछ भी हो, राइट? वी नीड टू फिल अप द लिक्विड ओवर हियर, बराबर? तो ये कैसे हम लोग भरते हैं, ये पार्ट ओपन हो जाता है, मतलब कि वी नीड टू रोटेट दिस स्क्रू, मतलब ये पूरे का पूरा स्क्रू गेज से ही होता है, राइट? तो ये पार्ट निकल जाता है, मतलब वी आर एबल टू डिटैच दिस पर्टिकुलर पार्ट, राइट? ये स्क्रू होता है सिंपल, तो उसको घुमाने से वो निकल जाता है, एंड वी आर फिलिंग अप द वाटर ओवर हियर, एंड देन वंस अगेन वी क्लोज इट, ओके? जस्ट लाइक अ बॉटल, बराबर? तो यहाँ पे हम लोग लिक्विड भरते हैं, यहाँ पे नीचे क्वार्ट्ज क्रिस्टल होता है, क्वार्ट्ज, बराबर? तो ये पावर सप्लाई सीधा जाता है क्वार्ट्ज के क्रिस्टल को, एंड इट नेचुरली वाइब्रेट्स विद अ फ्रीक्वेंसी दैट वी आर सप्लाइंग, ओके? तो जब वो वाइब्रेट होता है, अल्ट्रासोनिक वेव्स आर एमिटेड, and they are able to you can say they are allowed to move inside this liquid, okay? So ye kab niche matlab beech mein ek central line dekh raha hai na, this is the reflector, matlab abhi ye reflector hai yahan pe niche hai, okay? And as we rotate the screw, just a minute, it's water frequency, for example, yeah, power supply चालू करना। Power on. Okay, now it's power on. Okay.
we can we should be able to acha ye rotate ho okay fine I hope that you are able to see this rotation whenever I'm just clicking onto this button na my micrometer screw gauge is rotating like this see isn't it dikh raha hai yes ye micrometer screw gauge aur kuch nahi hai right ओके तो धीरे धीरे क्या होता है व्हेन एवर वी आर जस्ट रोटेटिंग दिस स्क्रू ना तो ये पूरे का पूरा एक ही रॉड होता है इंक्लूडिंग रिफ्लेक्टर बराबर तो रिफ्लेक्टर जो होता है ना बेसिकली वो हार्ड ब्रास का बनता है हार्ड ब्रास राइट लेट मी शो द क्रॉस सेक्शन वंस अगेन हाँ दिस वन ओके एंड धीरे धीरे ये जो पार्ट होता है ना वो ऊपर की तरफ आता है बिकॉज दिस इज अ सिंगल स्क्रू ओनली पूरे का पूरा ओके एंड जब हम लोग उसको डिटैच करते हैं okay, इसके तीन पार्ट है सी The lower one that consists of your crystal, part number one. Part number two is the liquid column, मतलब जिसमें लोग liquid भरते हैं. And the part number three is this entire one, entire. मतलब ये जो reflector होता है वो अंदर जाता है right? And reflector के साथ वाला जो ऊपर वाला part होता है third part होता है okay? Including your micrometer screw gauge. ओके एंड जैसे जैसे हम लोग इसको घुमाते हैं वैसे वैसे रिफ्लेक्टर ऊपर की तरफ आता है ओके समहाउ इट इज नॉट विजिबल ओवर हियर दैट रिफ्लेक्टर इज कमिंग अपसाइड बट यस सिंस इट इज इट्स अ काइंड ऑफ स्क्रू ओनली मतलब स्क्रू को अगर आप थंब के ड्रेस में घुमाते हो ओके क्लॉक वाइज घुमाते हो तो थंब के ड्रेस में अंदर चला जाता है एंड अगर एंटी क्लॉक वाइज घुमाते हो तो बाहर निकलता है लाइक दिस ओनली सो इट गेट्स लाइक दैट ओनली राइट So whenever we simply press it like this, the reflector is coming upside, okay? And ultrasonic waves को जगह मिल जाती है oscillate करने की एक standing wave pattern बनता है यहाँ पे in between the reflector and the crystal which is kept over here, okay? Mind well जो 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 crystal होता है वो water में नहीं वो liquid में नहीं होता liquid से नीचे होता है ओके उसको लिक्विड टच भी नहीं कर सकता है अगर लिक्विड उस पर उसके ऊपर टच होता तो क्या होता शॉर्ट सर्किट हो जाता है तो एंड वी डोंट वांट दैट राइट तो हियर क्रिस्टल इज सेपरेटेड फ्रॉम द वाटर और यू कैन से लिक्विड पॉइंट नंबर वन पॉइंट नंबर टू इज दैट व्हेनेवर वी अप्लाई आरएफ टू द क्रिस्टल इट वाइब्रेट्स इट गिव्स अस अल्ट्रासोनिक व्यूज पॉइंट नंबर थ्री Whenever the ultrasonic waves are generated, they are able to move inside this liquid column because, as you know, that the ultrasonic waves are also mechanical waves, right? They require the medium. Fine, that's why. So they oscillate between the reflector, and that's why the name is reflected is utilized, right? Reflector काम होता है कि waves को reflect करना. Okay. So here, धीरे धीरे, as we rotate this screw. The reflector is coming upside like this. Okay. तो क्या होता है कि भाई पहले मुझे गेन एंड एडजस्टर करना पड़ेगा मैच ओके सो व्हेनेवर वी रोटेट द स्क्रू You can see that the needle of the current meter, ये current meter है, it is vibrating. Okay, so gain should be maximum. Adjusted reading should be greater than the gain. Okay. So let us keep the gain
ऑन 20 फॉर एग्जाम्पल, एंड एडजस्टर से हम लोग उसको एडजस्ट करेंगे लाइक दिस. Okay, now the system is calibrated. What we need to do is that we need to rotate simply the screw. And now I'm not touching this gain and adjuster, but with the help of this rotation only, the current is induced over here. The magic is that whenever we rotate this particular screw, the reflector is coming upside, and if the standing wave pattern, whenever this standing wave pattern is generated, and whenever n lambda is satisfied, that is that creates the constant interference. Okay, so at that particular time, the pressure is reflected back onto the crystal, and that crystal, with the help of piezoelectricity, it generates the current. Okay. So I am sure that you are knowing about the nodes and antinodes, right? What are the nodes and what are the antinodes? Whenever the sound waves are propagating through the medium, they generally create the nodes and antinodes. What are they? Any idea? Yes, exactly. Yes. When you just think about the waves which are passing through the medium, let me show you that also. Once again, I will be coming over here. See, I mean to say this one, we are knowing that the sound waves are the pressure variations only. Okay, I am sure that all of you are knowing this thing, that whenever the sound waves are propagating through the medium, they create the high pressure low and lower pressure regions. Okay, so ek jagah pe, ek local jagah pe pressure badh jata hai, that is known as compression, and the nearby region is known as rarefaction. Okay, if you belong from Gujarati medium, tame loko ne kehta tha su kehta khyal sir sanganan. Anyone from Gujarati medium? Sanganan, Viganan, sir. Yeah, exactly, yes. So, aane tame Sanganan kehta tha, aane Viganan kehta tha. Okay? So, matlab ke, this is compression and this is rarefaction. Okay?
कंप्रेशन रिफ्लेक्शन, कंप्रेशन रिफ्लेक्शन होता रहता है एंड द वेव इज प्रोपेगेटिंग ऑल पॉसिबल डायरेक्शंस, राइट। तो जहां पे कंप्रेशन होता है वहां पे प्रेशर ज्यादा बढ़ जाता है, राइट। एंड इन योर 12th यू आइडेंटिफाइड दिस पर्टिकुलर पॉइंट एंड दैट यू आर नोइंग एज एंटी नोड, जहां पे प्रेशर ज्यादा होता है, राइट। एंड जब वो नीचे मतलब धीरे धीरे प्रेशर घटता रहता है, राइट, इट बिकम जीरो, दैट इज नोन एज नोड। वंस अगेन एंटी नोड रिवर्स डायरेक्शन में, वंस अगेन नोड, राइट, एंटी नोड नोड चलता रहता है, राइट। सो आई एम टॉकिंग द सेम सिचुएशन ओवर हियर दैट इन बिटवीन द नोड एंड एंटी नोड, मतलब इफ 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 यू आर जस्ट थिंकिंग अबाउट द डिस्टेंस बिटवीन टू एंटी नोड्स, ओके, तो दैट इज गिव यू लैम्डा बाई टू, राइट, बिकॉज ये एक एंटी नोड यहाँ पे है, ये नोड एंड दूसरा एक एंटी नोड, दैट इज लैम्डा बाई टू। एंटी नोड एंड नोड के बीच का डिफरेंस जो होता है वो लैम्डा बाई फोर होता है, बट टू सक्सेसिव नोड्स और टू सक्सेसिव एंटी नोड्स आर लैम्डा बाई टू, राइट। प्लीज करेक्ट मी इफ आई एम रॉन्ग। क्लियर? So we are going to identify the antinodes and nodes with the help of our micrometer screw gauge. Just give me a moment. I'm going to share that Google that platform, virtual platform once again. मेरे पास ट्यूटोरियल हो गया, ओके, वंस अगेन आई नीड टू सेट इट, एडजस्टर शुड बी मोर, ओके, प्लीज टेक इट बिकॉज यू नीड टू फॉलो द सेम थिंग ओवर हियर। तो एडजस्टर से आप इस नीडल को नियरली 100 के ऊपर ले जाइए, राइट, एंड गेन आप 0 के ऊपर रहने दीजिए तो भी चलेगा। Now we need to rotate the screw like this. As I explained you, the ultrasonic waves are generated from the crystal, right? They are reflecting, like they are coming to the liquid and then they are coming back, okay, onto the crystal by reflecting itself. So whenever we rotate the screw like this, hum jab ye screw ko rotate karte hain like this, okay, so the reflector has to pass through
the nodes and antinodes, right? And as we know that whenever the reflect is at antinode, it is at high pressure. And जब वो high pressure के ऊपर होता है तो वही pressure reflect होके crystal के ऊपर आता है. And that creates higher current. तो आपको ये समझना है कि जब जब भी आपका माइक्रो एम्पीमीटर, ये जो माइक्रो एम्पीमीटर है, whenever it shows higher reflection, you need to understand that कि वो अभी एंटीनोड पे है. And at that particular time, you should stop your rotation and you should note down the reading from the micrometer screw gauge. Okay, so now you can see that as we rotate the screw slowly the pressure is increasing. मतलब हमारा जो reflector होता है, now it is entering into the high pressure region, मतलब compression region, right? See, continuously it is entering into the pressure, high pressure region. मतलब ये maximum हो गया, right? So now it is entering into the low pressure region like this. तो अभी ये compression पे, sorry rarefaction पे. Okay, should I repeat this once again? See, I am closing the screw now. This is at high pressure. Okay, so we should stop the rotation over here and we should note down this reading. Are you able to do this thing? ये जो है वो आपको read करना है. जैसे आपने इसको फिजिकली टच करके इसका रीडिंग नोट डाउन किया था, वैसे ही पहले तो इसका एलसी निकालना पड़ेगा, लिस्ट काउंट निकालना पड़ेगा, राइट? And then you need to proceed further. So my instruction number one is that at first find out the LC, least count. Okay. Instruction number two, adopt the same methodology that we have utilized in our 11th science. That is this one, micrometer screw gauge, MMR equals to main scale reading, मतलब जो नीचे वाला जो स्केल है वो मेन स्केल रीडिंग प्लस बीएसआर इनटू एलसी वर्नियर स्केल रीडिंग इनटू लिस्ट काउंट, राइट? आई होप यू अंडरस्टूड. आपको नाउ इन वेरी शॉर्ट एंड स्वीट मैनर आपको करना क्या है, यहां पे करना कुछ नहीं है. यू नीड टू सिंपली रोटेट दिस स्क्रू with the help of this pressing the button. तो अपने आप ये स्क्रू जो होता है वो रोटेट होता रहेगा एंड इट विल शो यू एंटीनोड एंड नोड. एंटीनोड कब कहलाएगा? जब वो 100 के ऊपर जाएगा तब, राइट? एंड नोड कब कहलाएगा? जब वो जीरो की तरफ जाएगा तब. क्लियर? तो आपको सिंपली अब इसको घुमाते रहना है एंड जब जब भी वो 100 पे आता है तब तक आपको माइक्रोमीटर स्क्रू गेज का रीडिंग लेना है बस. ओके, एंड वो जो रीडिंग नोट डाउन करोगे वो आप इसमें मतलब आपकी नोटबुक में करोगे. क्लियर? एनी डाउट? हेलो, 1 2 3 माइक टेस्टिंग. हेलो. यस सर. यस सर. ओके, सो यू अंडरस्टूड एवरीथिंग?
that's good. Okay, now you can proceed further. Bravo. माने आपको ये सेट करके मतलब जैसे ही लॉग इन करोगे ना तो सिम्युलेटर के ऊपर जाओ ओके एंड देन ट्राई टू मतलब एट फर्स्ट एडजस्टर जो होता है एडजस्टर से इस नीडल को मतलब पहले तो यहाँ पे रीसेट जब करोगे तो पावर ऑन होगा राइट तो पावर ऑन का दबा दो प्रेस कर दो एंड देन सीधा एडजस्टर के ऊपर चले जाओ एडजस्टर से पहले तो 100 के ऊपर इस नीडल को लेके आओ राइट एंड देन गेन की हेल्प से वन सेकेंड उसको जीरो की तरफ लेके जाओ राइट तो मतलब उसी रेंज में आपका जो माइक्रो एम्पीयर जो होगा उसका नीडल वो वाइब्रेट करेगा ओके एंड दैट विल मतलब अब आप काम कर सकते हैं कि भाई जैसे जैसे आप इस माइक्रोमीटर स्क्रू के इसको घुमाएंगे ओके तो वैसे वैसे एंटी नोड एंड नोड आते रहेंगे यू नीड टू नोट डाउन द रीडिंग्स ऑफ एंटी नोड ओनली एंटी नोड टू एंटी नोड बिकॉज दैट विल गिव यू लैम्डा बाई टू आप नोड टू नोड भी ले सकते हैं नो इश्यू एट ऑल जब जब भी वो जीरो पे आएगा तब तब आपको उसका रीडिंग नोट डाउन करना है देर इज नो एनी डिफरेंस ओके एंड देन यू नीड टू नोट डाउन दैट रीडिंग्स इन टर्म्स ऑफ मिलीमीटर क्योंकि ये माइक्रो मीटर स्क्रू गेज है ना तो पहले इसका एलसी निकालना पड़ेगा कैन एनी वन टेल मी द स्टैंडर्ड डेफिनेशन और स्टैंडर्ड इक्वेशन दैट वी हैव यूटिलाइज फॉर द एलसी लीस्ट काउंट कैसे निकालते हैं ये जीरो है फाइव टेन फिफ्टीन ओके वैसे अगर गोल घूम के आओगे वापस तो ये 45 है राइट 46, 47, 48, 14 एंड 50, 50 में वन सेकेंड जीरो आता है तो जब 50 रोटेशन मतलब 50 मार्क जब रोटेट होते हैं वर्नियर स्केल के इसको हम लोग बोलते हैं वर्नियर स्केल एंड नीचे वाले को बोला जाता है मेन स्केल राइट आई होप इतना तो याद होगा ओके सो पॉइंट नंबर वन नीचे वाला जो स्केल आपको दिख रहा है उसको हम लोग बोलते हैं मेन स्केल रीडिंग MSR ओके ऊपर वाले को बोला जाता है वर्नियर स्केल रीडिंग VSR राइट अब करना क्या है VSR को रीड करना है वो कैसे रीड करोगे आप व्हेनेवर यू सिंपली रोटेट द स्क्रू लाइक दिस ये नीचे वाला स्केल विल बी अपीयर राइट द लोअर स्केल विल बी अपीयर टू यू राइट तो अब क्या करना है आपको कि भाई रीडिंग नोट डाउन करना है माइक्रोमीटर स्क्रू गेज का MMR तो यू नीड टू अडॉप्ट दैट इक्वेशन MSR प्लस VSR इनटू LC द बिगेस्ट क्वेश्चन इज दैट व्हाट इज द LC LC कैसे फाइंड आउट करते हैं भाई वर्नियर कैलिपर्स की जो स्केल मेन स्केल से टच होती है वो उसका होता है सिंपल मतलब इफ यू थिंक अबाउट दैट फॉर्मूला ने तो डिस्टेंस बिटवीन टू कंसेक्यूटिव मार्क्स ऑन द मेन स्केल डिवाइड बाय टोटल नंबर ऑफ वर्नियर राइट तो इन दैट पर्टिकुलर केस अच्छा ब्लड डोनेशन सो इन दैट केस ये नीचे वाला जो मेन स्केल है उसके दो कॉन्स्टिट्यूटिव मार्क के बीच का डिस्टेंस होता है ना 1 मिलीमीटर गुड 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 क्वालिटी ओके सो द डिस्टेंस बिटवीन टू कंसेक्यूटिव मार्क्स
तो वो जो डिस्टेंस होता है ना वो बेसिकली 0.5 सॉरी 0.5 मिलीमीटर है, 0.5 मिलीमीटर राइट। एंड लॉजिक इतना है कि जब आप इस स्क्रू को घुमाते हो ना, तो जब एक पूरा रोटेशन घूमता है तो अपना ये जो स्क्रू होता है वो बेसिकली 0.5 मिलीमीटर ऊपर की तरफ लीनियरली डिस्प्लेस होता है, ऊपर की तरफ जाता है राइट। तो अगर मैं दो बार घुमाऊंगा तो तब जाके मतलब दो बार मतलब 100 मार्क्स राइट। तो जब 100 मार्क्स घूमते हैं ना तो वो 1 मिलीमीटर ऊपर की तरफ या नीचे की तरफ जाता है, मतलब इन दिस पर्टिकुलर केस ऊपर की तरफ जाता है राइट। तो 1 डिवाइड बाय 100 मतलब क्या हुआ, 1 डिवाइड बाय 100 मतलब 0.01। ओके सो 0.01 मिलीमीटर इज द एलसी ऑफ दिस वन। ओके क्लियर, नाउ यू कैन प्रोसीड फर्दर। सो यू जस्ट नोट डाउन दैट इक्वेशन ऑल्सो, ट्रैवलिंग माइक्रोस्कोप रीडिंग इक्वल्स टू MSR plus VSR into LC. And finally, you need to write down that reading over here. Okay, 5 and dusre 5, so 10. Okay, and then consecutive differences lene aapko. Matlab ke jaise jaise niche ki taraf jaoge, waise waise reading badhta jayega, barabar na? To har ek niche wale se upar wale ko subtract karke yahan pe aapko likhna hai. To waise aap agar dekho to last jo hota hai difference wala, ye cell, ye khali rahega. This will be empty, right?
हेलो सर, यस सर, आज मेरा फर्स्ट डे है तो मुझे ये एक्सपेरिमेंट्स आप जो करवा रहे हो कहाँ पे करने होते हैं? नहीं, रिकॉर्डिंग आई विल बी सेंडिंग टू यू. ओके, यू जस्ट सेंड मी द मेल. वेयर शुड आई सेंड यू द मेल? यू जस्ट नोट डाउन माय ईमेल आईडी ankur.pandya@nirmayuni.ac.in. एंड सर, इज देयर एनी वेबसाइट मतलब ये एक्सपेरिमेंट्स के लिए? सॉरी, एनी वेबसाइट वेयर यू डू द एक्सपेरिमेंट? यस यस यस, वी आर परफॉर्मिंग ऑल एक्सपेरिमेंट्स ऑन वर्चुअल लैब blab.co.in. ओके, दैट माय व्हेन यू रेफर माय वीडियो नो यू विल बी गेटिंग ऑल द इंफॉर्मेशन, राइट?
है प्रोग्राम। यू कैन परफॉर्म फास्ट, मैंने इसका लॉजिक आप लोगों को बताया है अभी, ये वाला है कैलकुलेट सिंपल इंटरेस्ट, वो भी करना है, ये भी नीचे दिया है, ये भी करना है, उसके बाद ये आप जी एच यहाँ पे आपके कंप्लीट हो जाएगा फिर। अच्छा
हेलो हेलो यस हेलो यस आर वी डन विद द क्लास कैन वी लीव सॉरी हेलो या यू आर नॉट ऑडिबल सर आई एम आस्किंग हेलो दैट आर वी डन विद द क्लास कैन वी लीव नाउ Please specify your questions. What do you want to ask? Hello. If you have completed, you may leave this meeting. No, no, only for one, that's fine.